A very good morning, dear students. Welcome to e-learning classes of Sacred Hearts of the subject Business Studies. Dear students, in the previous lecture of Business Studies, we have discussed or we have started the topic classification of business activities, in which we have started about the concept of industry. In this, we have discussed about the meaning of industry. Thereafter, we have discussed there is three broad categories for the bifurcation of industry: primary industry into the extractive and genetic industry, secondary industry into the analytical, synthetic, processing and assembly industry, construction industry, and the third and the last, that is the tertiary or the service industry. Now, dear students, today we are going to proceed about the concept of commerce in this lecture. So, let's get started. Dear students, initially we will make the concept of commerce clear. What is commerce? Commerce refers to all those activities which help directly or indirectly with the distribution of goods to the ultimate consumers. That means after the production process completes, thereafter the commerce process starts. So what is the commerce? It is the bunch of activities which include or which helps directly or indirectly in the distribution of goods to the ultimate consumers. There will be no use, further it is explaining that if the goods are produced but it is not delivered to the consumer, in that condition there will be no benefit of the production. See further, what are the different functions of commerce? Dear students, there are different important functions of commerce. Let us discuss them one by one. The very first one helps in removing the hindrance of persons. See further, goods are produced by the producers and used by the consumers. We all know कि goods को producers करते हैं और आप और हम क्या करते हैं, जो कि consumers हैं वो goods को consume करते हैं या फिर use करते हैं. There is no direct relation between producers and consumers. We haven't saw the producer of the goods that we used to purchase. जिन goods को हम लोग use करते हैं, हमने उनके producers को कभी नहीं देखा है. So it is clear from that कि there is no direct relation between the producers and consumers. Now, the trade segment of the commerce creates a link between the producers and consumers, but we know from where we used to purchase the गुड्स. हम उन शॉपकीपर्स को जानते हैं जहाँ से हम लोग जिनके पास से गुड्स को परचेज करते हैं. तो ये जो आपका हिंड्रेंस ऑफ पर्सन्स है, इसको कौन रिमूव करता है? ट्रेड. एंड व्हाट इज ट्रेड? ट्रेड द प्रोसेस ऑफ बाइंग एंड सेलिंग ऑफ द गुड्स. सेकेंड, helps in removing the hindrance of place. Dear students, we all know that goods are produced at a certain place or in some selected areas, but it is consumed throughout the country and sometimes throughout the world. So in this condition, there is a place gap between the producers and consumers. For example, अगर हम लोग अपनी country में बात करें टी के production की, तो in the Assam Darjeeling it used to be produced, but it is consumed all over the India. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, हमेशा देर इज़ अ प्लेस गैप बिटवीन द प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर, एंड दिस प्लेस गैप इज़ फिल्ड बाय द सेगमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इन द कंटेक्स्ट ऑफ कॉमर्स. और इस गैप को, प्लेस गैप को कौन फिलअप करता है? ट्रांसपोर्टेशन फिलअप करता है. नेक्स्ट, हेल्प्स इन रिमूविंग द हिंड्रेंस ऑफ टाइम. वी ऑल नो दैट गुड्स आर प्रोड्यूस इन अ पर्टिकुलर सीजन. दो सिचुएशन होती है बेटा. फर्स्ट सिचुएशन कि गुड एक आपके पर्टिकुलर सीजन में प्रोड्यूस हो रहा है, थ्रू आउट द ईयर क्या हो रहा है, यूज़ हो रहा है. सेकेंड सिचुएशन क्या होती है, ऑन द अदर हैंड गुड्स आर प्रोड्यूस थ्रू आउट द ईयर. गुड्स थ्रू आउट द ईयर प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन वो कंज्यूम एक सर्टेन सीजन में होता है. सो इन बोथ द कंडीशन देयर इज़ अ टाइम गैप बिटवीन द प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन. प्रोडक्शन और कंजम्पशन के बीच में क्या है? एक टाइम गैप है. एंड वेयर हाउसिंग इज़ द सेगमेंट ऑफ कॉमर्स दैट हेल्प्स इन रिमूविंग द प्रॉब्लम ऑफ टाइम गैप. और वेयर हाउसिंग क्या करता है? इस टाइम गैप में कौन से प्रोडक्शन ऑफ गुड्स से टिल कंजम्पशन ऑफ गुड के बीच का जो टाइम गैप है, तब तक गुड्स को क्या रखता है? सेफ कंडीशन में रखता है. नेक्स्ट, हेल्प्स इन रिमूविंग द हिंड्रेंस ऑफ एक्सचेंज. द गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस बाय द मैन्युफैक्चरर आर सोल्ड टू कंज्यूमर इन द exchange for money. Until and unless you are not having the money, you cannot purchase any goods. So goods are purchased in the exchange of money. The common medium of exchange is circulated by the banking branch of the commerce.
कॉमन अगर हम लोग बात करें मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या, मनी, वी कैन परचेज द गुड्स, फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन, फॉर एग्जांपल योर कॉपी, बुक, योर बैग, योर यूनिफॉर्म, हेडफोन, व्हीकल, with the help of the money only. So it is a common medium of exchange, and who used to deal in this? Banks or the banking system used to deal in this. Next, commerce helps in removing the hindrance of risk. We all know that there are different type of risk that are faced by the businessman. नाउ द इंश्योरेंस ब्रांच ऑफ द कॉमर्स हेल्प्स इन रिमूविंग द हिंड्रेंस ऑफ रिस्क. अब जो इंश्योरेंस ब्रांच है कॉमर्स की, वो क्या करती है, जो डिफरेंट टाइप के रिस्क है उसे क्या करती है, उस हिंड्रेंस को रिमूव करती है. कैसे? बाय प्रोवाइडिंग द प्रोटेक्शन एंड कॉम्पनसेशन टू द इंश्योर्ड. क्या प्रोवाइड करके? कॉम्पनसेशन प्रोवाइड करके. किसको? टू द इंश्योर्ड. हु इज़ द इंश्योर्ड? Insured is a particular person who has taken the insurance policy. See further, insurance companies agree to undertake to make the good the loss suffered by the businessman. businessman का जितना भी लॉस होता है, जो इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं उस लॉस के अमाउंट को कॉम्पनसेट करती हैं. नेक्स्ट, हेल्प्स इन रिमूविंग द हिंड्रेंस ऑफ नॉलेज. मोस्ट ऑफ टाइम अगर हम लोग बात करें तो कंज्यूमर्स आर अनअवेयर अबाउट द न्यू प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस्ड बाय द मैन्युफैक्चरर, एज देयर इज़ नो डायरेक्ट कम्युनिकेशन बिटवीन द मैन्युफैक्चरर एंड द अल्टीमेट कंज्यूमर. जो कंज्यूमर है उसको न्यू प्रोडक्ट्स के बारे में तब तक मालूम नहीं चलेगा जब तक कि there is communication between the manufacturer and ultimate consumer, and it is very difficult for the manufacturer to maintain the personal communication with each and every consumer. So in this context, advertisement branch of the commerce helps in removing the hindrance of knowledge. क्या करती है? जो एडवर्टीजमेंट है वो इस हिंड्रेंस को, इस ऑब्स्टिकल को रिमूव करती है. कैसे? by spreading the awareness about the product, about the new product, its utility, its price, its features, etc. So all these are the functions of commerce. कौन से देखा? It helps in removing the hindrance of person, helps in removing the hindrance of place, helps in removing the hindrance of time, helps in removing the hindrance of exchange, then hindrance of risk, and in the last, hindrance of the knowledge. Now the next topic is the classification of commerce. Dear students, commerce is classified into two parts, the trade and the aids to trade. Initially, we will discuss about the trade. What is trade? Trade refers to buying and selling of goods and services. Goods and services को purchase और sell out करना with the motive of profit, that is known as trade. Traders act as the link between manufacturer and consumer. Manufacturer से ये लोग goods को क्या करते हैं? Acquire करते हैं और consumer को provide करते हैं. That is why they are the linking pin between the manufacturer and the consumer. Now see further, जो आपका trade है वो उसको two parts में classify किया है. The first one is internal trade and the second one is the external trade. Initially we will discuss about the internal trade. So the trade or the buying or selling that is confined within the geographical boundary of a country is known as internal trade. वो बाइंग एंड सेलिंग जो कि एक कंट्री के बाउंड्रीज़ के अंदर ही कन्फाइंड होती है उसको हम लोग इंटरनल ट्रेड बोलते हैं. एंड इट इज़ ऑल्सो नोन एज होम ट्रेड. इसको होम ट्रेड के भी एक हम लोगों ने जो टाइटल है वो दिया है. ठीक है. इंटरनल ट्रेड के भी टू टाइप्स हैं, एक होलसेल ट्रेड हो गया और दूसरा रिटेल ट्रेड हुआ. देखिए, होलसेल ट्रेड रेफर्स टू बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन लार्ज क्वांटिटी. जो होलसेल ट्रेड है वो क्या करता है? गुड्स एंड सर्विसेज को लार्ज क्वांटिटी में परचेज और सेल आउट करता है. होलसेलर्स क्या करते हैं? दे डायरेक्टली परचेजेज द गुड्स फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर एंड सेल टू द रिटेलर्स. ये भी अल्टीमेट कंज्यूमर को सेल आउट नहीं करते हैं, ये सेल आउट करते हैं रिटेलर्स को. नाउ दे आफ्टर कम द रिटेल ट्रेड. इट रेफर्स टू बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन स्मॉल क्वांटिटीज़. ये कंपैरेटिवली स्मॉल क्वांटिटीज़ में डील करते हैं. द रिटेलर बाइज गुड्स फ्रॉम द होलसेलर. दे यूज टू परचेज द गुड्स फ्रॉम द होलसेलर एंड यूज टू सेल आउट द गुड्स टू द अल्टीमेट कंज्यूमर. एंड वन मोर थिंग, द रिटेलर हैज़ टू मेंटेन अ वैरायटी ऑफ गुड्स. रिटेलर को अपने पास एक वैरायटी ऑफ गुड्स क्या करने होते हैं? मेंटेन करने होते हैं. रिकॉल द सिचुएशन व्हेन यू वेंट टू अ कॉन्फेक्शनरी शॉप. तो आपको वहाँ पे डिफरेंट टाइप के जो बिस्किट्स हैं, जो नमकीन हैं, या जो चॉकलेट्स है, आइसक्रीम है, या जो अदर कमोडिटीज़ हैं, ईटेबल्स हैं, वो आपको बहुत ज़्यादा वैरायटी में मिलते हैं. ठीक है. तो रिटेलर को हमेशा अपने पास एक लार्ज अमाउंट ऑफ वैरायटी को, एक क्वालिटी वैरायटी को अपने पास मेंटेन करना होता है. Now the external trade, so it refers to buying and selling
of goods and services beyond the geographical limits of a country. जब बाइंग एंड सेलिंग एक कंट्री की जोग्राफिकल बाउंड्री को क्रॉस करती है तो उसको हम लोग एक्सटर्नल ट्रेड बोलते हैं. इसको हम लोग फॉरेन ट्रेड भी बोल सकते हैं बेटा. ठीक है, आगे देखिए. द एक्सटर्नल ट्रेड इन्वॉल्व्स कंप्लीशन ऑफ वेरियस रूल्स एंड रेगुलेशंस. एक्सटर्नल ट्रेड में कंपैरेटिवली जो आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं वो क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं. अब एक्सटर्नल ट्रेड के 3 टाइप्स या फिर एलिमेंट्स होते हैं. द फर्स्ट वन इज एक्सपोर्ट. व्हाट इज एक्सपोर्ट? एक्सपोर्ट रेफर्स टू सेलिंग ऑफ गुड्स टू द फॉरेन कंट्री. जब हम लोग रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड की किसी भी कंट्री को गुड्स सेल आउट करते हैं तो उसको एक्सपोर्ट बोलते हैं. देयर आफ्टर इम्पोर्ट. व्हाट इज इम्पोर्ट? It refers to buying goods from foreign country. When we used to purchase the goods from rest of the world, any of the nation, that is known as import. इसके बाद देखिए बेटा entry port. What entry port? It refers to import of goods for the purpose of export. ये क्या है? Import of goods for the purpose of export. हम गुड को import कर रहे हैं लेकिन कंज्यूम करने के पर्पज से नहीं, बट विद द पर्पज ऑफ एक्सपोर्टिंग द गुड्स. ठीक है, सो इसमें क्या होता है कि जो एक नेशन है, एक कंट्री है, वो क्या करती है, गुड्स को परचेज करती है एक फॉरेन कंट्री से और फिर किसी दूसरी फॉरेन कंट्री को सेल आउट कर देती. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज ऑक्सिलरीज और एड्स टू ट्रेड. So, see in this, the activities which help in smooth flow of trade are known as aids to trade. अब aids to trade या auxiliaries to trade क्या हैं? वो सारी एक्टिविटीज़ जो कि ट्रेड के स्मूथ में फैसिलिटेट करती हैं उनको हम लोग बोलते हैं aids to trade. ठीक है, फर्दर देखिए. दीज एक्टिविटीज़ मेक बाइंग एंड सेलिंग मोर ईजियर. इन एक्टिविटीज़ की वजह से जो बाइंग एंड सेलिंग है वो कंपैरेटिवली क्या हो जाती है, और भी ज़्यादा ईजी हो जाती है. ठीक है, एंड दीज एक्टिविटीज़ आर नोन एज सर्विसेज. और इन एक्टिविटीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्विसेज बोलते हैं. और अगर हम इसके पूरे बंच की बात करें तो उसको सर्विस सेक्टर बोलते हैं. ठीक है बेटा, अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक, कॉमन ऑक्सिलरीज और एड्स टू ट्रेड. कौन कौन से ऑक्सिलरीज टू ट्रेड हैं या एड्स टू ट्रेड हैं? द फर्स्ट वन इज ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन. ट्रांसपोर्ट क्या होता है? इट रेफर्स टू द मूवमेंट ऑफ गुड्स फ्रॉम वन place to the another place. It can be the place of production to the place of consumption. It can be the place from where the raw material have been taken to the factories or to the industries. Thereafter, if we talk about the communication, dear students, then communication क्या करता है? communication help करता है किसमें? in the exchange of information between the producers and consumers and traders. इन्फॉर्मेशन के एक्सचेंज में. फॉर एग्जांपल आजकल आप लोग घर में बैठे ही स्विगी से कोई भी जो डिश है उसे ऑर्डर कर लेते हैं. इमेजिन द सिचुएशन कि अगर हमारे पास मोबाइल फ़ोन ना हो, लैपटॉप ना हो, इंटरनेट सर्विसेज ना हो, तो शायद ये जो स्विगी का पूरा सिस्टम है, जोमेटो का सिस्टम है, वो क्या कर जाएगा, कोलैप्स कर जाएगा. ठीक है, सो कम्युनिकेशन हेल्प्स इन द एक्सचेंजिंग ऑफ इंफॉर्मेशन. सेकेंड देखिए, बैंकिंग एंड फाइनेंस. Banks and the financial institutions provide credit facility and loan etc. अगर हम लोग बैंकिंग और फिनेंस की बात करें, फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की बात करें, तो ये क्या करते हैं, क्रेडिट या फिर लोन क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं. किस लिए? फॉर द स्मूथ फ्लो ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़, ताकि जो बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं वो स्मूथली रन कर सकें. एंड सी फर्दर, बैंक्स help the businessman to overcome the problem of funds, because until and unless the businessman is not having the sufficient amount of fund, the business cannot run properly. Third, insurance. businessman have to bear various type of risk. भाई businessman जो है उसको बहुत से टाइप के जो रिस्क हैं वो फेस करने पड़ते हैं. एंड वॉट डज द इंश्योरेंस यूज़ टू डू? इंश्योरेंस यूज़ टू प्रोवाइड अ प्रोटेक्शन, जिससे कि जो बिजनेसमैन है वो फ्री माइंड होकर विद द पीस ऑफ माइंड क्या कर सकता है, बिजनेस के डिसीजंस को ले सकता है विदाउट हेजिटेटिंग अबाउट द रिस्क. सी फर्दर, द इंश्योरेंस कंपनी प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन टू एम्प्लॉयज़ ऑल्सो अगेंस्ट द रिस्क ऑफ एक्सीडेंट्स वाइल वर्किंग. और जो इंश्योरेंस कंपनी है वो वर्कर्स को भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है कि ड्यूरिंग द वर्किंग आवर्स अगर उनका कोई एक्सीडेंट हो जाता है देन दे यूज टू कॉम्पनसेट. नेक्स्ट, वेयर हाउसिंग. वी हैव डिस्कस अर्लियर एज वेल. प्रोडक्शन के टाइम और कंजम्पशन के टाइम के बीच में डिफरेंस होता है. गुड्स आर नॉट कंज्यूम्ड जस्ट इमीडिएटली आफ्टर द प्रोडक्शन, so the special arrangements are to be made to keep the goods safe, and these special arrangements are the warehousing. Next, advertising.
So if we discuss about the personal contact between the manufacturer एंड बिटवीन द कंज्यूमर, देन इट इज़ समथिंग इम्पॉसिबल कि मैन्युफैक्चरर जो है, एक मैन्युफैक्चरर अपने सारे कंज्यूमर से पर्सनली कम्युनिकेट कर रहा है, या एक जो ट्रेडर है वो अपने सारे कंज्यूमर से डायरेक्टली कम्युनिकेट कर रहा है, देन इट इज़ नॉट पॉसिबल, फिजिबल नहीं है. सो एडवर्टीजमेंट हेल्प्स टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम. अब बीच में कॉन्टैक्ट बनाए रखने के लिए, कम्युनिकेशन बनाए रखने के लिए किसका यूज़ होता है? एडवर्टीजमेंट का यूज़ होता है. See further, advertisements inform the consumers about the use, quality and price of the product etc. जो एडवर्टीजमेंट्स हैं वो क्या करते हैं? प्रोडक्ट के बारे में कंप्लीट जो ब्रीफ है वो कंज्यूमर को प्रोवाइड करते हैं, और इसके साथ साथ क्या करते हैं? कंज्यूमर को मोटिवेट करते हैं, इंड्यूस करते हैं टू परचेज अ सर्टेन गुड. So this is all about today, dear students. Today we have discussed about the meaning of commerce. Thereafter, we have discussed the functions of commerce and the classification of commerce between the aids to trade and trade. And thereafter, we have discussed the different types of the aids to trade. And this is all about today. God bless you all.